नसीराबाद के अंदर जो रेलवे विभाग है उसके अंदर वर्षों से पैसा मांगती है, उसमें सर्विस टैक्स बाकी है हमारे नसीराबाद के अंदर। उसी के संबंध में करीबन 10 करोड़ 50 लाख रुपया हम रेलवे डिपार्टमेंट के अंदर छावनी परिषद सर्विस चार्ज मांगती है। काफी बार इनसे कागजी कार्यवाही के अंदर बातचीत हुई लेकिन संतुष्टिपूर्ण उत्तर नहीं मिला गया। लेकिन इसी को देखते हुए आज हम सभी यहाँ पर पार्षदगण नसीराबाद छावनी परिषद ज्ञापन दिया है और हमारे डीआरएम साहब ने भी हमारे को आश्वस्त किया है कि इसके अंदर जो भी विधि सम्मत कार्यवाही होगी वो की जाएगी। अगर ये पैसा आ जाता है तो हमारे नसीराबाद के अंदर विकास के अंदर ये पैसा काम में आएगा। इसीलिए हम इस काम